एक गांव में दो बहनें, रानी और मीना, रहती थीं। दोनों बचपन से ही साथ खेलती, पढ़ती और हंसी मजाक करती थीं। एक दिन उन्होंने अपनी मां को खुश करने के लिए खाना बनाने का सोचा। मीना सब्जी काट रही थी और रानी रोटी बेल रही थी। रानी से गलती से एक रोटी बिल्कुल त्रिकोण जैसी बन गई। मीना ने उसे देखा तो जोर जोर से हंसने लगी। रानी भी अपनी रोटी देखकर हंस पड़ी। दोनों की हंसी रुक ही नहीं रही थी। मां जब रसोई में आईं तो पहले चौंकीं, फिर बेटियों की मासूम हंसी देखकर खुद भी मुस्कुरा उठीं। वह पल तीनों के लिए हमेशा की प्यारी याद बन गया।